Hi, Rashna Singh from Dakshina Model School. And today we are going to continue with the class 6 science lecture. And we were continuing chapter 8. In the previous class, we have discussed about shoot system, its stem and modifications functions. Right? And in this lecture, we are going to discuss leaf. Right? So, what is leaf? Leaf is basically this is the diagram of leaf. You can look at the structure of leaf. There are various types of leaf. Okay, you can just look. There are different types of leaves on the plant. Right, so what is the basic function of leaf? The basic function is to synthesize food by the process of photosynthesis. Right. So, now we are going to study about the structure of leaf. So, what is the structure basically? Students, जो ये basic base है, first of all, ये जो portion होता है, this is lamina, right? ये जो surface है, this is lamina, edges all, ठीक है? Next is veins. So, ये जो बीच में veins होती हैं, ये linings, these are veins और जो center में present होती है, that is midrib, okay, that is midrib and the portion by which the leaf is attached, that is known as petiole, that is known as petiole. So you can look, this is the petiole, right, and these are veins जो center में present है, these are veins, right? And the surface is lamina, right? यहाँ पे आप mention इस leaf में आप देख सकते हैं, ये center में midrib है, right? और ये side में इस तरीके से veins नजर आ रही हैं, okay? You can look into this. Center में midrib and side में veins नजर आ रही हैं. And the portion by which the leaf is attached to the plant, this is known as petiole, okay? इस लीफ में भी है, this is petiole, right? So basically this was the structure of leaf, right? अब students एक चीज और इसमें देखने वाली है, इनका arrangement. ये जो veins हैं, ये different arrangement में arranged होती हैं. कई बार leaf जो है, वो इस तरीके से arranged होती है, ऐसे भी होता है, ठीक है? और कई बार क्या होता है जो लीफ के अंदर अरेंजमेंट है वो इस तरीके से भी प्रेजेंट होता है वेन्स का अरेंजमेंट राइट दिस इज द अरेंजमेंट ऑफ वेन्स सो बेसिकली देयर आर ये जो अरेंजमेंट है सबसे पहले उसको नेम दिया हमने दैट इज विनेशन व्हाट इज दैट विनेशन So what is venation? The arrangement of veins on the surface of leaf is known as venation. So venation is of two types. What are those? First is parallel venation and second is reticulate venation. So, what is parallel venation and what is reticulate venation? Parallel venation is basically जो starting point petiole से vein start होती है और leaf के end तक जाती है, right? That is known as कई बार इसको हम इस तरीके से भी show करते हैं. Petiole से start हो रही है, ये है petiole, यहाँ से start हो रही है और end of the edge, at edge of the leaf. यहां तक जब जाती है दैट इज नोन एज पैरेलल वेनेशन ओके इसका एग्जांपल है बनाना इन बनाना लीव्स देयर इज पैरेलल वेनेशन राइट एंड इन ग्रासेस आल्सो द वेनेशन इज पैरेलल व्हाइल रेटिकुलेट वेनेशन दिस टाइप ऑफ वेनेशन जस्ट लुक इनटू दिस ये देखिए ऐसे मिक्स मैच होता है यहाँ पे ये जो टाइप की लीफ है दिस इज रेटिकुलेट वेनेशन
तो ये हिबिस्कस में भी प्रेजेंट होता है और भी बनियान ट्री में प्रेजेंट होगा. ओके, सो कई सारे डिफरेंट डिफरेंट लीव्स में ये वेनेशन प्रेजेंट है. फाइन, सो दिस वॉज ऑल अबाउट लीव, इट्स स्ट्रक्चर, इट्स टाइप ऑफ वेनेशन, राइट. नाउ वी विल डिस्कस इट्स फंक्शन. फंक्शन ऑफ लीव, वॉट आर द फंक्शन स्टूडेंट्स? लीव्स आर नोन एज किचन ऑफ द प्लांट, राइट. क्यों ऐसा कहते हैं, क्यों किचन बोलते हैं? क्योंकि किचन में फूड प्रिपेयर होता है. तो प्लांट का फूड है वो कौन प्रिपेयर करेगा? दैट विल बी प्रिपेयर्ड बाय लीव्स, राइट. सो वी विल से दे आर किचन ऑफ द प्लांट. सो व्हाट इज डन देयर? फोटोसिंथेसिस इज परफॉर्म्ड इनसाइड द लीव्स. ओके, so what is the process of photosynthesis? You must know carbon dioxide is used there plus water is used there in the presence of sunlight and chlorophyll. In the presence of chlorophyll and sunlight, what will be formed? It will form glucose plus oxygen, right. So oxygen is released and glucose, that is food, is formed in this case, right. So photosynthesis process is being done inside the leaves and this is the process of making food. Okay, now next function is, students, there are some pores on the surface of leaves. लीव्स जो होती हैं उनके सरफेस पे बहुत छोटे छोटे पोर्स होते हैं. उन पोर्स को हम नेम देते हैं स्टोमेटा. ओके, व्हाट इज द नेम ऑफ दैट पोर्स? दैट इज स्टोमेटा. एंड स्टोमेटा हेल्प्स इन द एक्सचेंज ऑफ गैसेस, राइट. जो इनटेक है, कार्बन डाइऑक्साइड लिया, ऑक्सीजन को रिलीज किया, तो किसके थ्रू रिलीज किया? दैट इज डन विद द हेल्प ऑफ स्टोमेटा. दीज आर पोर्स, राइट. सो इसके थ्रू ये एक्सचेंज ऑफ गैसेस होता है एंड हेंस प्लांट टेक ऑक्सीजन, टेक कार्बन डाइऑक्साइड एंड रिलीज ऑक्सीजन बाय दिस प्रोसेस, राइट. थर्ड फंक्शन ऑफ लीव इज ट्रांसपीरेशन. इट हेल्प्स इन द प्रोसेस ऑफ ट्रांसपीरेशन. एंड व्हाट इज इट स्टूडेंट्स? ट्रांसपीरेशन इज द रिमूवल ऑफ वॉटर फ्रॉम द सरफेस ऑफ लीव. ये जो सरफेस है इस लीव से, क्योंकि स्टोमेटा प्रेजेंट है इस पे, तो स्टोमेटा से जो बेसिकली जब रेज पड़ती हैं, सनलाइट पड़ती है इस सरफेस पे, तो यहां से वाटर का रिमूवल भी होता है. ठीक है, जो H2O है उसका अमाउंट रिमूव हो जाता है लीव्स के सरफेस से, राइट. सो दिस इज नोन एज ट्रांसपीरेशन. द रिमूवल ऑफ वाटर फ्रॉम द सरफेस ऑफ लीव्स इज नोन एज ट्रांसपीरेशन. अब स्टूडेंट्स, ट्रांसपीरेशन का बेनिफिट ये भी है, जैसे ये ट्री है, यहां पे बहुत सारी लीव्स हैं, राइट. अब इन लीव्स से जो H2O है वो रिलीज हो गया. ओके, तो अब यहां पे जो वाटर की अमाउंट है, वॉल्यूम है वाटर का, वाटर का अमाउंट है वो रिड्यूस हो गया, राइट. तो अब रूट्स क्या करेंगे, यहां से जो वाटर है उसका एक सक्शन पंप बन जाएगा. इट मींस व्हाट आई वांट टू से, जो ऊपर लीव्स में सेल्स हैं वहां पे वाटर की डेफिशिएंसी हो जाएगी, कमी हो जाएगी. ठीक है, उसके पीछे जो सेल्स हैं यहाँ पे, जितने भी प्लांट में हैं, और ये लास्ट में रूट तक जाके, सपोज ये रूट के सेल्स हैं, तो यहाँ पे कमी हुई तो ये वाला वाटर यहाँ चला जाएगा, फिर यहाँ पे डेफिशिएंसी हो गई, ये वाला वाटर यहाँ चला जाएगा, फिर यहाँ पे डेफिशिएंसी हो गई, ये वाला वाटर यहाँ चला जाएगा. इस तरीके से ये जो प्रोसेस है यहाँ पे डिफ्यूजन यूज होता है.
डिफ्यूजन का मतलब जहां पे अमाउंट ऑफ वाटर ज्यादा है वहां से वो ऐसी जगह मूव कर जाएगा जहां पे अमाउंट ऑफ वाटर लेस है, राइट। डिफ्यूजन का यही कॉन्सेप्ट है बेसिकली। जैसे हम एटमॉस्फेयर में कोई भी परफ्यूम स्प्रे करते हैं तो उसके जो मॉलिक्यूल्स हैं परफ्यूम के जहां पे नहीं होते वो उस साइड में मूव कर जाते हैं, राइट। तो यहाँ पे भी यही कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ लास्ट वाले सेल से लीव्स से जो है वाटर का रिमूवल होता है, तो वन बाय वन करके यहाँ से एक सक्शन पंप बन जाता है, एक पुल बन जाता है, जिसकी वजह से वाटर अपवर्ड मूव करता है और ट्रांसपोर्टेशन होता है वाटर का, ठीक है। तो एक ये भी प्रोसेस है जिसके थ्रू ट्रांसपोर्टेशन में थोड़ा सा हेल्प मिलती है, वाटर के ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प मिलेगी, राइट। सो दिस वॉज द फंक्शन ऑफ लीफ। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द मॉडिफिकेशंस ऑफ लीव्स। व्हाट आर दी मॉडिफिकेशंस? हमने पहले मॉडिफिकेशंस देखी थी स्टूडेंट, जो कि रूट्स में थी और स्टेम में थी। अब हम देखेंगे मॉडिफिकेशंस इन लीव्स एंड व्हाट आर दीज मॉडिफिकेशंस। कैसे कोई लीव जो है किसी और चीज में चेंज हो जाती है अकॉर्डिंग टू इट्स सिचुएशन और अकॉर्डिंग टू इट्स एनवायरमेंट और कंडीशंस, राइट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल इन डेजर्ट प्लांट्स, जो कैक्टस है स्टूडेंट्स, ये कैक्टस है, यहां कैक्टस के सरफेस पे स्पाइंस प्रेजेंट होते हैं। व्हाट आर प्रेजेंट देयर? स्पाइंस, ओके। हमने लास्ट लेक्चर में किया था कि ये जो पोर्शन मैंने बनाया है दैट इज ऑफ स्टेम। स्टेम मॉडिफाई हो गई है इस तरीके से एक लीव्स की शेप में, यही बताया था। अब बेटा ये जो स्पाइंस हैं, ठीक है, ये जो स्पाइंस हैं, ये मॉडिफाइड लीव्स हैं। दीज आर मॉडिफाइड लीव्स। अब ऐसे ये क्यों बन गए, ये स्पाइंस क्यों बन गए, क्या रीजन है इसका स्पाइंस बनने का? सो एक बार देखते हैं कैसे बन गए ये स्पाइंस। स्टूडेंट्स बेसिकली ये जो प्लांट है ये डेजर्ट प्लांट है। डेजर्ट प्लांट में, डेजर्ट एरिया में वाटर की बहुत ज्यादा स्कैसिटी होती है, राइट। सो प्लांट डू नॉट हैव वाटर इवन फॉर इट्स सर्वाइवल, बहुत कम वाटर अवेलेबल होता है, राइट। जबकि हमने लीव्स में देखा कि लीव्स के सरफेस से भी वाटर रिमूव होता है। अगर लीव्स प्रेजेंट हैं तो लीव के सरफेस से भी वाटर रिमूव हो रहा है, ट्रांसपिरेशन के थ्रू हो रहा है, ठीक है। इसीलिए ताकि ये जो प्लांट है अपने वाटर को अपने पास रख पाए, स्टोर करके रख पाए और ज्यादा वाटर रिमूव ना हो प्लांट सरफेस से, इसीलिए जो ये लीव्स हैं ये मॉडिफाई हो जाती हैं स्पाइंस में, राइट। सो इन मोस्ट ऑफ द केसेस डेजर्ट प्लांट में हमेशा ज्यादातर ऐसा ही होता है कि जितने भी लीव्स हैं वो मॉडिफाई हो जाती हैं स्पाइंस में, सो दैट वाटर रिमूवल शुड बी अवॉइडेड, राइट, बिकॉज ऑलरेडी दे हैव वेरी लेस वाटर, ओके, एंड दे ऑल्सो नीड वाटर फॉर देयर यूटिलाइजेशन। उनके अंदर प्रोसेसेस भी कर रहे हैं, फोटोसिंथेसिस भी कर रहे हैं, उसके लिए भी वाटर चाहिए, ओके। सो दैट्स व्हाई दिस मॉडिफिकेशन इज डन। नेक्स्ट इज लीव्स आर मॉडिफाइड इन टू टेंड्रल्स सपोर्ट के लिए, ठीक है। बहुत सारे प्लांट्स में ऐसा होता है कि जो लीव्स हैं वही मॉडिफाई हो जाती हैं टेंड्रल्स में। टेंड्रल्स मैंने बताया था इस तरीके से होता है। और एग्जाम्पल ऑफ दिस टेंड्रल इज दैट इज गार्डन पी। जो गार्डन पी होती है दैट इज द एग्जाम्पल ऑफ दिस टेंड्रल की लीव्स। उसकी जो लीव्स है गार्डन पी की लीव्स वो टेंड्रल में चेंज हो जाती हैं, टेंड्रल में मॉडिफाई हो जाती हैं, सो दैट उनको एक सपोर्ट मिले आगे ग्रो अप करने के लिए। Alright, so these were the modifications that takes place inside leaves, right? Now we will do one more modification, that is inside the leaves only, and that is in pitcher plant. Pitcher plant,
Have you heard about it? Pitcher plant? Yes. I think you have heard about it. स्टूडेंट्स, इस तरीके का जो एक पिचर प्लांट है, ये जो बन जाता है, बेसिकली जो पिचर प्लांट है इसको इंसेक्टिवोरस बोला जाता है, और इसका ये जो पिचर है ये कैप्चर करने के लिए, इंसेक्ट को कैप्चर करने के लिए यूज किया जाता है. ठीक है, इंसेक्ट्स को कैप्चर करने के लिए. सो द लीव्स आर मॉडिफाइड इन टू दिस पिचर सो दैट प्लांट कैन trap insect into it and it so that it can complete its nitrogen demand. ठीक है, अब क्या होता है स्टूडेंट्स, इनकी जो नाइट्रोजन की डिमांड है वो बहुत होती है, काफी होती है, जो कि ये सेटिस्फाई नहीं कर पाते. सॉइल में इतना नाइट्रोजन लेवल इनके लिए अवेलेबल नहीं हो पाता. ठीक है, ये अदर पार्ट्स की हेल्प से अपना फोटोसिंथेसिस भी परफॉर्म करते हैं, फूड प्रिपेयर होता है, बट दे आर अनेबल टू सेटिस्फाई देयर नाइट्रोजन डिमांड्स. दैट्स व्हाई दिस मॉडिफिकेशन इज देयर. लीव्स आर मॉडिफाइड इनटू दिस पिक्चर सो दैट दे कैन ट्रैप इंसेक्ट्स एंड कैन फुलफिल देयर नाइट्रोजन डिमांड. इज इट क्लियर? क्योंकि जो इनकी डिमांड होती है नाइट्रोजन की वो ज्यादा होती है. सो दिस वॉज द थर्ड मॉडिफिकेशन दैट वॉज डन इन लीव्स. ओके, so we have discussed about all the modifications. Thank you.